हेलो गाइस, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। आज हम टायर बदलवाएंगे, न्यू टायर MRF का अपने पल्सर बजाज 150 में देखा जाए तो ये हो गया फ्रंट टायर जो कि आता है 275 और 17, इसका साइज हो गया। और ये बैक टायर हो गया, इतना ही मोटा आता है MRF का, और 150 में यही सूटेबल रहता है। उसके अलावा कोई भी साइज लेना अनकंफर्टेबल हो जाएगा बाइक के लिए। साइज दिखा दो। इसका साइज है 190-17। इसका साइज है आपको 190-17, यही है कंपनी से, यही आता है और यही आपको भी लगवाना है। इसका टायर किया कोई अलग टायर नहीं लगवाना है, कोई एक्स्ट्रा साइज वाला भी नहीं लगवाना है। 120, 90, 17 वो वाली नहीं लगवानी है, हमें यही कंपनी से जो आता है वही लगवाना है। इसमें सही प्रॉफिट रहता है और सही फायदा भी रहता है। और ये हो गया पुराना मेरा टायर, देखो भाई कितना घिस गया है, चिकनी चमेली हो गई है गाइस, एकदम घिस के पूरा खत्म हो गया। ये देखिए कंपनी से आ रहा है 275 और 17 आपका आ रहा है, MRF का है, नाइलॉन का। और बाइक वाला का अभी हो रहा है, भाई ब्लैक वाले का मरम्मत कर रहा है। इसका कितना है, इसका भी उतना ही है, देखा जाए कहाँ है। इसका भी गाइस उतना ही है, पीछे में इसका लिखा हुआ है सेफ साइज। देखो गाइस पूरा एकदम टूट गया है, जो कि पूरा बर्बाद हो गया है। ओके गाइस, इसका फुल डिटेल मैंने डालेंगे इस यूट्यूब चैनल पे। ये मेरा पूरा कवर अप पल्सर 150 का। इसको आगे भी मॉडिफाई कराना है, इसको मॉडिफाई करा के ज़रूर दिखाएंगे आप लोग को। तो ये हो गया, थोड़ा पुराना मॉडल हो गया है बट बहुत सही है हमारा पल्सर। क्या सही है। फुल ऑन सिचुएशन भाई पूरा ख़राब हो चुका था, मतलब कि सारे दुकान पे तो बोला जा रहा था कि चेंज करा लो, बट इसी पे चला रहे थे। खत्म हो गया है, पूरा ख़त्म ही हो गया कहानी इसका। देखो भाई यहाँ पे कट लगा है, यहाँ पे भी कट लगा है, पूरा मैंने कि कट फट गया है। अब देखो भाई ये होता है सही है, भाई को काम करने देते हैं, टेंशन नहीं। ड्रम ब्रेक का पैनल, ठीक है, वाला देना। और कोई भी नोटिफिकेशन और कोई भी आपको अधिक इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बोलिएगा, ज़रूर कीजिएगा। ओके गाइस, सारे इन्फॉर्मेशन कोई भी चाहिए पैसे को लेकर तो पैसे वाला भी वीडियो मैं अपलोड कर दूँगा इस यूट्यूब चैनल पे। बाकी जो है आप देख रहे हो, ये हो गया फ्रंट टायर, वो बैक टायर हो गया, उधर लग रहा है।